हेलो एवरीवन इस इसेगेंड पार्ट अफ चप्टर नुबर तू अपने पढ़ा था ये सैल्फिज जाइन ने अपने भगीचे के चार और एक मुच्छी दीबार बना दी थी और उस पर एक नोटिस बोर्ड लगा दिया था और नोटिस बोर्ड पे लिखा था trespassers will be prosecuted बिना पर्मिशन के बगीचे में जो जाएगा जो बगीचे में इंट्री करेगा उसके खिलाब मकदमा चलेगा उसको सजा मिलेगी let's see the second part he was very selfish giant वो बहुत जाता selfish giant था बहुत जाता स्वार्थी था खुदगर्ज था the poor children had now nowhere to play अब उन बेचारे बच्चों के पास खेलने के लिए कोई भी स्थान नहीं था कोई जगा नहीं थी they tried to play on the road उन्होंने सडक पर खेलने की कोशिश की but the road was very dusty लेकिन जो सडक थी बहुत धूल भरी थी and full of hard stones और इसमें बहुत जाता सक्त पत्थर थे and they did not like it और उनको वहाँ पर खेलना पसंद नहीं आया they used to wander round the high wall और उस उची दिवार के आसपास घूमते रहते थे when their lessons were over जो उनकी पढ़ाई खत्म हो जाती थी तो वो आसपास घूमते रहते थे and talk about the beautiful garden inside और उस अंदर दिवार के अंदर के बगीचे के बारे में बात करते रहते थे उस सुन्दर बगीचे के बारे में डिसकस करते रहते थे how happy we were there हम वहां कितने खुश रहते थे they said to each other वो एक दूसरे से ऐसा कहते थे then the spring came तभी वसंद का मौसम आया spring का मौसम आया and all over the country और पूरे देश में there were little blossoms and little birds सभी जगा फूल खिल रहे थे ननी चड़ियां गा रही थी only in the garden of the selfish giant it was still winter सिर्फ राक्षस के बगीचे में ही जाइंट के बगीचे में ही अब भी ठंड ही मौझूद थी I cannot understand why the spring is so late in coming राक्षस बोला कि मैं नहीं समझभा रहा हूं कि आखिर मेरे बगीचे में बसंद क्यूं नहीं आ रहा है इतना देर क्यूं कर रहा है set the selfish giant selfish giant ऐसा कहता है as he sat at the window और वो खिलकी के पास बैठ जाता है and looked out और देखता है his cold white garden अपने सफेद पढ़ चुके उस बगीचे में देखता है जहाँ पर बर्फ जमीवी है I hope there will be a chain in the weather और वो ये कहता है कि मुझे उमीद है कि जल्दी मौसम में बदलाव आ जाएगा कि बर्दा इस्प्रिंग नेवर कें लेकिन उसके बगीचे में वसंद कभी नहीं आया नौर्दा समर नहीं गर्मिया आई the autumn गेव दा गोल्डन फूट तो एवरी गार्डन और जब autumn का मौसम आया पज़ड का मौसम आया तो सभी बगीचों में बड़े सुनहरे फल लग ग इस टू सेल्फिश शी सेड़ जो बगीचा था वो यह कह रहा था कि यह राक्षास बहुत जादा स्वार्थी है खुदगर्ज है इसलिए हमेशा इड़ विंटर दियर इसलिए वहाँ पर लगातार हमेशा ठंडी बनी भी थी जो उत्विंट और जो उत्तर से हवाएं आ रहीए थी एड़ और जो ओले बर्स रहते एड़ फ्रोस्ट और पाला गिरर रहा था तो शार गिरर्रह था एड़ यहीहीम इहीह हाल तरफ र तरफ भगीमेश हैं ठंडी ठंडर मेरे ठंड थी एक सुभाह की बात है कि जाइन्ट अपने विस्तर में लेटा हुआ जाग रहा था तब उसने एक बड़ा प्यारा सा संगीत सुना इट वाज रियली ओनली ए लिटल लिनेट सिंगिंग आउटसाइड इस विंडो ये एक नन्नी सी लिनेट चड़िया थी जो उसके बगीचे के बाहर गा रही थी उसकी खिलकी के बाहर गा रही थी बहुत लंबा समय हो गया था कि उसने कभी किसी चड़िया को अपने बगीचे में गायते हुए सुना था इसलिए उसको उस चड़िया का संगीत दुनिया का सबसे सुन्दर संगीत लग रहा था तब ओलो ने उसके उपर उसके सर के उपर डांस करना बंद कर दिया जो ओले उसके पूरे बगीचे में बरस रहे थे वो सब रुख गए और नॉर्थ वेंड सीज रोनिंग और जो बरफीली हवा थी जो उत्तर से हवा रही थी वो भी रुख चुकी थी और खुली हुई खिलकी से होकर उसके पास एक बड़ी मनमोहख खुश्बू आई I believe the spring has come at last और उसने कहा कि आखिरकार मेरे बगीचे में वसंद का मौसम आही गया सैट दो जाइंट राक्चस ने ऐसा कहा and he jumped out of his bed and looked out और वो अपने विस्तर से उपर कूद पड़ा उठ पड़ा और उसने देखा What did he see उसने क्या देखा He saw a most wonderful side उसने एक बड़ा प्यारा सा द्रश्य देखा एक wonderful बड़ा अद्भुद द्रश्य देखा Through a little hole in the wall दीवार में एक छोटा सा छेद था The children had craved in और उसमें से होकर बच्चे अंदर सरक आये थे And they were sitting in the tree in the branches of the tree और वो सब पेड़ों की branches पर टेहनियों पर शाखाओं पर बैठे हुए थे In every tree that he could see there was little child और हर उस पेड पर जहां बच्चे बैठे थे हर पेड़ पर चड़िया उसको नजर आ रही थी There was a little bird वहां पर उसको एक नन्नी सी चड़िया नजर आ रही थी And the trees were so glad to have the children back again और पेड़ बड़े खुश थे कि उनको बच्चे साथ में खेलने के लिए वापिस मिल गए थे And they had covered themselves with blossoms और पेड़ों ने अपने आपको इसलिए फूलों से लाद लिया था Fully full खिलाए थे उत में and were waving their arms gently above the children's head और वो अपनी शाखाओं को बड़े कोमलता से उन बच्चों के सरों पर सहला रहे थे The birds were flying about the territory with delight और चिडिया बड़ी खुशी के साथ चैचाहा रही थी उड़ रही थी महापर And the flowers were looking up through the green grass and laughing और जो घास में से छोटे छोटे नन्यने फूल निकल रहते और वो मानों की जैसे हस रहे हो It was a lovely scene ये एक बड़ा प्यारा सा दर्ष्य था बहुत सुन्दर ही बहुत सुन्दर दर्ष्य था Only in one corner सिर्फ एक कोने में it was still winter एक कोने में अब भी ठंड ही थी It was the farthest farthest corner of the garden ये बगीजे का सबसे दूर वाला कोना था Corner था and in it was standing a little boy और वहाँ पर एक नन्ना सा लड़का खड़ा हुआ था He was so small वो इतना नन्ना था that he could not reach up to the branches of the tree कि वो पेड़ों की शाखाओं तक नहीं पहुँच पा रहा था And was wandering all around और वो इधर उधर भटक रहा था कि ट्राइंग बिटरली और जोर जोर से वो रो रहा था रोए जा रहा था कि बच्चुस के आगे हम कल पड़ेंगे कि बच्च करेंगे कि बच्च करेंगे